कैसे हो आप लोग? तो वीडियो के स्टार्ट नहीं किए थे, तो हम लोग आज जा रहे हैं घूमने के लिए बटुक भैरव मंदिर। तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा और आप लोग को दिखाएंगे कि बटुक भैरव स्तूपा भी है वहाँ पे, तो बटुक भैरव स्तूपा भी दिखाएंगे, तो वीडियो में बने। हम लोग आ गए अभी बटुक भैरव मंदिर में, और देख सकते हैं यहाँ सामने बटुक भैरव मंदिर है। तो हम लोग यहाँ लगन खेल में आ चुके हैं, ललितपुर जो है, जो काठमांडू से लगभग 3-4 किलोमीटर है। तो अभी चलेंगे मंदिर के भीतर और दिखाएंगे आप लोगों के भीतर क्या क्या है, तो वीडियो में बने रहिएगा। देख सकते हो हम लोग जा रहे हैं अभी भीतर, मंदिर के भीतर जा रहे हैं। तो भीतर जाके आप लोग का नज़ारा दिखाएंगे कि हाँ भीतर क्या क्या है। तो देख सकते हैं ये मुख्य द्वार है। तो यहाँ पे एक यहाँ मंदिर है, और ये मतलब कि स्तूपा मंदिर है, और ये देख सकते हो। और वहाँ पर देखिए वो गुम्बा है, चारों ओर लगा रहता है ये। तो भाई देख सकते हैं ये बुद्ध भगवान के मंदिर है, जो यहाँ पे मतलब बहुत सारे मंदिर है। वहाँ पर बहुत सारे मंदिर है, वहाँ स्तूपा देख सकते हो आप लोग। तो यहाँ पार्क भी है, तो यहाँ बहुत सारे आदमी पार्क है, और देख सकते हो आप लोग टिकटॉक बना रहे हैं, वहाँ टिकटॉक भी बनाते हैं यहाँ। तो देख सकते हो आप, चलते हैं आगे भी दिखाते हैं आप लोग कि आगे क्या क्या है। ऐसे आप लोग वीडियो में बने रहिए और देखिए आगे क्या क्या है, तो हम दिखाएंगे आप लोग को। फाइनली हम लोग घूमकर आ चुके हैं रूम में, और अभी रात का 9 बज रहा है। तो अभी वीडियो एडिटिंग करेंगे, और आप लोग का वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, और गाइस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। आप लोग वीडियो को शेयर नहीं करते हो तो वीडियो को शेयर कर दीजिए, और मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए चलते हैं, बाय।